Taki taki, taki taki rumba. तो वैगन का अलार्म सिस्टम ऑन करने के लिए आपको करना क्या है, सबसे पहले रिक्वायर्ड आपका दरवाज़ा खुला होना चाहिए। ओके, फिर आप इग्निशन पे डालिए, आपको स्टार्ट नहीं करनी, बस इग्निशन पे डालिए, चाबी निकाल दीजिए। फिर जो अलार्म वाला बटन है इसको 1 2 3 4 और 5th टाइम और लॉक का बटन दबा दीजिए। बस इतना करने से आपका सिस्टम ऑन हो जाएगा। फिर आपको दिखाता हूँ टेस्ट करके। तो जनरली वैगनर में रखते हैं अलार्म एक्टिवेट होने में 10 से 15 सेकेंड, आपकी गाड़ी लॉक होनी चाहिए इसके लिए। फिर आपका कोई गाड़ी में टैप करेगा तो ये अलार्म ऑन हो जाएगा इसका, देख सकते हैं आप। और अगर आपको इसको डीएक्टिवेट करना है तो सेम चीज़ करिए और फिर गाड़ी लॉक कर देना और फिर जाके गाड़ी में एक टैप करना, तो देखना कोई आवाज़ नहीं आएगी। Taki taki, taki taki rumba.